किसी किसी को भयंकर कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम, फिर बार बार बुखार, फिर कभी टाइफाइड, कभी निमोनिया, कभी डबल निमोनिया, फिर कफ लंबा जमा रहता है भीतर तो वह लंग फाइब्रोसिस, सार्कोडायसिस, फेफड़े का टीबी और फेफड़े के कैंसर के रूप में तब्दील हो जाता है। ये तो जो कफ यहाँ जमता है ना, उसकी बात। अब देखो, कफ जब आंखों में जमता है तब नजला हो जाता है। जितने भी लोगों का आंखों पर चश्मा है, या तो उनका कफ दोष बढ़ा हुआ है या तो पित्त दोष बढ़ा हुआ है, या ब्लड का सर्कुलेशन पूरा नहीं है, वात दोष विकृत है। चश्मा प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम क्या है? कफ, वात, पित्त। कफ यहां जमेगा, कफ कान में जमेगा तो सुनने की दिक्कत हो। आपको सर्दी जुकाम हो रखा हो और आप फ्लाइट की यात्रा को 2-3 घंटे तो ऐसे लगेगा आपको, किसी को तो 4-6 घंटे, पूरा 24 घंटे ऐसा लगेगा जैसे अभी फ्लाइट में ही घूम रहे हैं। वो कान में घू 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 घूम सा रहे। कफ आंखों में जमा होता है, कफ कान में जमा होता है, कफ गले में जमा होता है, कफ फेफड़े में जमा होता है, गांठें बन जाती हैं। ये कफ प्रधान है। और ये पूरे शरीर में जो चर्बी बढ़ी हुई है, ये कफ का विकार है। पित्त, आंखों पर चश्मा भी आएगा पित्त बढ़ने से, बीपी भी हाई हो जाएगा, गुस्सा भी आएगा पित्त बढ़ने से, स्किन प्रॉब्लम्स होंगी पित्त बढ़ने से, अलग अलग तरह से तूफान उठेगा। एसिडिटी बढ़ना हो तो एक सामान्य का रिफ्लेक्शन है उसका। पित्त बढ़ने से वात उपद्रव होते हैं, सब प्रकार के शरीर में चर्म रोग होने लगते हैं, मन बेचैन, अशांत और चांचल्य आ जाता है। पित्त बढ़ने से पायस फिसर फिस्टुला हो जाता है, कोलाइटिस हो जाता है। और वात तो है मेरे राम, इसके तो इतने विकार है। ये पार्किंसन, पैरालिसिस, अल्जाइमर, डिमेंशिया, सेरेब्रल पैलिसी, एसएलएमएस, सभी तरह की ऑटोइम्यून डिजीज, ANA, AVN, HLV27 पॉजिटिव, RA पॉजिटिव, CRP पॉजिटिव, वात रोगों का तो बहुत बड़ा खेल है। ये सारे शरीर में दर्दें, पंच महाप्राणों में, पंच उपप्राणों में, पंच कोशों में जितने भी विकार हैं ना, ये शरीर में तुम्हें दर्द देख, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस पेन, स्लिप डिस्क, स्टार्टिकालोमा स्पॉन्डिलाइटिस, नी पेन, ये पेन, वो पेन, ये सारे पेन, इसमें मुख्य कारण क्या है? वात। अब त्रिदोषों पर इंस्टेंट कैसे कंट्रोल पाए उसको याम करवाते हैं। यहाँ श्रृंगी चिकित्सा, रक्तमोक्षण, लीच और ये सब एक्यूपंक्चर आदि करवाते हैं ना, ये वात रोगों का इंस्टेंट बेनिफिट है। जो लाभ किसी भी पेन किलर, स्टीरॉयड और बायोलॉजिकल से भी नहीं मिलता, वो लाभ रक्तमोक्षण से मिलता है, जो हमारे पूर्वजों को सदियों पहले पता था। आपको भी दे रहे हैं इंस्टेंट बेनिफिट वात रोगों में। कफ रोगों में इंस्टेंट बेनिफिट, नाक, आंख तीनों एक साथ ठीक, गला भी एकदम ठीक, पूरा चौक हो रखा है सिस्टम, नस से करवा देते हैं। अब नस से जो है, जिनको बहुत भयंकर कफ है उनको करीब आधा घंटा करना चाहिए। लोग ऐसे बस 2 बूंद डाली और फिर भाग लेते हैं। हाँ? कितनी देर करना चाहिए? जिनका पूरा गला सिस्टम चौक है और ऐसे अचानक जुकाम हो जाता है तो कितने दिन खराब करता है? कम से कम 5 से 7 दिन। और फिर भी किसी किसी को तो टल्ली रह ही जाती है, फिर 10-15 दिन तो खूखा करते रहते हैं। अरे एक बार बावले ज्योतिषमती तेल डाल, फिर दूसरी बार डाल, तीसरी बार, 5 बार थोड़ा थोड़ा करके डाल लो। कितनी बार? 5 बार। तो 5-7 दिन खराब नहीं होंगे, आधा घंटे में कम से कम 200-250 ग्राम कफ निकलेगा। ज्योतिषमती
ये भगवान ने हमको ऐसी प्रेरणा दी, पता नहीं कैसे। मैंने ऐसे एक दिन सोचा कि ज्योतिषमती मस्तिष्क के लिए तो बहुत अच्छा है, तो मैंने सोचा कि नाक में डालेंगे तो इसका असर यहाँ आँख कान गले तक तो होगा ही होगा, मस्तिष्क पर ज़्यादा होगा। वो मस्तिष्क पर तो जो होगा वो तो बाद में पता लगेगा। जैसे हमने कपालभाति और अनुलोम विलोम किया तो था कुंडलिनी जागरण के लिए। कुंडलिनी तो भाई किसकी जागी और नहीं जागी थम जाना और थारा राम जाने, लेकिन रोग सबके भाग गए। ये काम हो गया पक्का एकदम। जिसने कपालभाति किया, जिसने अनुलोम विलोम किया, उसके रोग मिट गए।